हे गाइस, तो कैसे हो आप सब। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने नेम का रिंगटोन आप क्रिएट कर सकते हैं। सो गाइस, उसके लिए आपको FDMR की ज़रूरत होगी। आप उसे प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। सो गाइस, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे ये कहूँगा, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सो प्लीज़ जल्दी से जाकर सब्सक्राइब करें। सो गाइस, चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने अपना प्ले स्टोर ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद आपने यहाँ ऊपर सर्च करना है FDMR। आपने FDMR सर्च कर लेना और इसे डाउनलोड कर लेना है, जो कि ये बहुत ही छोटी एप्लीकेशन है, बहुत जल्दी डाउनलोड हो जाएगी। सो मैंने इसे डाउनलोड कर रखा है, तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद इसका इंटरफेस कुछ इस तरह का होगा। तो यहाँ से आपने ऊपर जो हाउ टू मेक रिंगटोन लेकर आपने यहाँ से हटा के मेक अ रिंगटोन पर क्लिक कर देना है फर्स्ट पे। सो गाइस, आपने यहाँ इंटर नेम पे क्लिक करके आपने यहाँ अपना नेम टाइप कर देना है। फॉर एग्जांपल मैं अपने चैनल का नेम टाइप कर देता हूँ। यहाँ से आप कोई भी मैसेज सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि मैं यूर फोन इज रिंगिंग पर क्लिक कर देता हूँ। और यहाँ से आप कोई भी बैकग्राउंड म्यूज़िक चूज़ कर सकते हैं, सेलेक्ट कर सकते हैं आप। तो आपने सब ये फिल कर दी, तो आप यहाँ से जाकर क्रिएट रिंगटोन पर क्लिक कर दें। आप चाहते हैं कि मैं अपना रिंगटोन अपने नेम से आप क्रिएट करना चाहते हैं, तो आप यहाँ से क्रिएट रिंगटोन में क्लिक कर दें। एंड देन आप यहाँ से सेव अपना रिंगटोन सेव भी कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ से आप अपने सेव रिंगटोन पर क्लिक कर दें और आपसे रिंगटोन को आप सेव भी कर सकते हैं। सो गैस, चले जाते हैं क्रोम पर। सो गैस, आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड का बटन आ गया है। सो यार गैस, आप यहाँ से प्ले भी से कर सकते हैं। तो चलिए इसे प्ले करते हैं। सो गैस, ये लोड हो रहा है, तो चलिए इसे डाउनलोड ही कर देते हैं। सो गैस, देख रही है प्ले हो गया है, आप सुन सकते हैं। सो गैस, आप देख सकते हैं ये रिंगटोन मेरे नेम से क्रिएट हो गई है। सो गैस, आप यहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो गैस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और आपका हमारे से कोई क्वेश्चन हो तो आप नीचे इनबॉक्स पर कर सकते हैं, कमेंट इनबॉक्स पर। थैंक यू।